दोस्तों जैसे ही सर्दियों का सीज़न आता है ना, उसी के साथ आती हैं ढेर सारी बीमारियां, जैसे कि गले में खराश और खांसी, जुकाम, बलगम आना, सीने में जकड़न होना। तो दोस्तों आपकी सेहत का ख्याल रखते हुए आज इस वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्दी जिंजर कैंडी, जिसको हमने बहुत ही आसान तरीके से बनाया है, जो कि बाज़ार से मिलने वाली जिंजर कैंडी से बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और स्वादिष्ट भी होंगी। दोस्तों इसमें हमने आपकी सेहत का पूरा ख्याल रखते हुए सभी जो इंग्रेडिएंट्स हैं उनका घर पे इस्तेमाल किया है। तो चलिए दोस्तों देर न करते वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों हमने गैस चला लिया, उसके ऊपर हमने स्टैंड रख लिया। अब हमने लिया है दोस्तों ये 250 ग्राम अदरक को हमने पहले अच्छे से धुल लिया था, जिससे कि जो इसके ऊपर धूल मिट्टी है वो सभी अच्छे से साफ हो सके। अब हम अदरक को मीडियम फ्लेम पर अच्छे से भून लेंगे। देखिए दोस्तों हमारा जो अदरक है दोनों तरफ से अच्छे से भून चुका है। चलिए अब इसको साफ कर लेते हैं। इसके ऊपर जो काली कलोस लगी हुई है उसको साफ कर लेते हैं। इसको हम ठंडे पानी से अच्छे तरीके से धुल लेंगे, जिससे कि अच्छे से साफ हो जाए। देखिए दोस्तों जो हमारा अदरक है हमने अच्छे तरीके से धो लिया। अब इसको हम अच्छे से क्लीन कर लेंगे, उसके ऊपर की जो लेयर है उसको साफ कर लेंगे अच्छे से। दोस्तों सर्दियों में अदरक तो वैसे भी खाना ही चाहिए, लेकिन अगर आप हमारे तरीके से जैसी जिंजर कैंडी बनाकर खाओगे ना, तो गले की जो खराश होती है ना, आप देखते हो सर्दियों में अक्सर गले की खराश से लोग परेशान रहते हैं, उससे तो आपको जरूर ही निजात मिलने वाली है। देखिए दोस्तों जैसे हमारा अदरक अच्छे से साफ हो गया, इसको छोटे छोटे पीसेस में कट करके मिक्सर में ग्राइंड कर लेंगे। दोस्तों यहाँ पर अदरक को हमें काट कर ही डालना है, वरना अगर आप ऐसे ही ग्राइंड करोगे तो इसके जो रेशे हैं वो ऐसे के ऐसे ही रह जाएंगे। तो आप अदरक को यहाँ पर काट कर ही ग्राइंड करिए। देखिए हमने सारा अदरक काट कर लिया है, अब इसको ग्राइंड कर लेते हैं। अब दोस्तों मीठापन के लिए हमने लिया है 250 ग्राम गुड़। अब जो अदरक का पेस्ट बना है उसको एक कढ़ाई ले लेंगे, उसके अंदर डाल देंगे और दोस्तों उसी के साथ डाल देंगे जो हमने गुड़ लिया है उसको भी। अब इनको अच्छे से चलाते रहेंगे, जिससे कि जो गुड़ है हमारा वो अच्छी तरीके से मेल्ट हो सके। दोस्तों इनको फोड़ना बिल्कुल भी नहीं है, खुद ही थोड़ी देर चलाते रहोगे, लगभग 3 से 4 मिनट लगेंगे, अपने आप ही मेल्ट हो जाएंगे। देखिए हमें 3 से 4 मिनट चलाते हुए हो गए, जो गुड़ है वो हमारा अच्छे तरीके से मेल्ट हो चुका है। देखिए दोस्तों अब इसमें डालेंगे कुछ मसाले। हमने डाले हैं आधा टेबल स्पून इलायची पाउडर। दोस्तों इलायची तो सर्दियों में खानी ही चाहिए। साथ में डाला हमने थोड़ी सी काली मिर्च, जो कि गले के लिए बहुत ही ज़्यादा जो अच्छी हो मानी जाती है काली मिर्च, वैसे भी सर्दियों में खानी चाहिए। अब इसी के सामने थोड़ी सी यहाँ पर कुटी हुई सौंफ, जो कि डाइजेस्ट सिस्टम को बहुत अच्छा बनाती है, जो सौंफ होती है। देखिए दोस्तों अब इसको ऐसे धीरे धीरे चलाते रहेंगे, जिससे कि अच्छे से पक सके। अब इसमें डाल देंगे थोड़ा सा काला नमक। थोड़ा सा साल्टी फ्लेवर लाने के लिए हमने यहाँ पर आधा टेबल स्पून काला नमक का इस्तेमाल किया है। दोस्तों जो ये रेसिपी है ना, अगर आप इसको बनाकर डेली एक खा लेते हो ना, तो यकीन मानिए कभी ज़िंदगी में आपको ये दोबारा समस्या नहीं आएगी कि गले में जो खराश रहती है, जो सीने में बलगम जम जाता है, उस सबको बाहर निकाल देता है दोस्तों ये कैंडी। देखिए अभी धीरे धीरे से गाढ़ी होने लगी है। अब इसको ऐसे ही लो फ्लेम पर चलाते रहेंगे, पकाते रहेंगे। देखिए दोस्तों ये गाढ़ी होनी शुरू हो चुकी है एकदम। आप देख सकते हो ये एकदम बिल्कुल कढ़ाई में एक जगह को इकट्ठी होने लगी है। चलिए हमको इसी स्टेज पर इसको हमने निकाल लेना है, वरना यहीं पर जो है जम जाएगी।
चलिए दोस्तों, इसको भी यहाँ से निकाल लेते हैं, ये अच्छे से हो चुकी है। अब इसको कर लेते हैं एक प्लेट में ठंडा होने के लिए। अब इसको एक प्लेट में ठंडा होने के लिए कर लेते हैं। अब इसको फैला देंगे जिससे कि जल्दी से ठंडी हो जाए। देखिए दोस्तों, जो हमारी जो बैटर है, जो हमारी कैंडी का बैटर है, वो अच्छी तरीके से ठंडा हो गया। अब हम लगा लेंगे हाथ पर थोड़ा सा घी, जिससे कि जो बैटर है वो हाथ पर चिपके ना। अब चलिए इसी तरीके से अब छोटी छोटी सी कैंडी बना लेंगे। देखिए दोस्तों आपको ना 2 साइज़ की कैंडी बनानी है, एक छोटी साइज़ की और एक थोड़ी मीडियम साइज़ की। जो छोटी साइज़ के वो आप बच्चे को दे सकते हो, मीडियम साइज़ के वो आप बड़ों को दे सकते हो। देखिए इस साइज़ की कैंडी वो आप बच्चों को दे सकते हो। इसी तरीके से सारी की सारी कैंडी बना लेंगे। दोस्तों इस कैंडी को जो खाने का जो तरीका है ना, वो आप सुबह उठते ही कुल्ला वगैरह कर सुबह एक मुंह में डाल लीजिए। उसको खाना नहीं है, उसको चूसते रहना है। बस इसी तरीके से सारी कैंडी बना लेंगे। ये देखिए दोस्तों, हमने सारी की सारी कैंडी बना ली है। और देखिए इस साइज़ की जो कैंडी है उसको तो आप छोटे बच्चों को दीजिए, और जो इस साइज़ की कैंडी है उसको आप बड़ों को दे सकते हो। दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करो, कमेंट करके बताएं कि आपको ये कैंडी खाने से फ़ायदा हुआ है कि नहीं हुआ है।